ये वो पहली रंगीन तस्वीरें हैं जो नासा के रोवर परसिवियरेंस ने मंगल ग्रह से भेजी हैं। इनके साथ ही किसी रोवर ने पहली बार लाल ग्रह से आवाज के सैंपल धरती पर भी भेजे हैं। This is the microphone that was part of the EDL. ये माइक्रोफोन है जो ईडीएल कैमरा सिस्टम का हिस्सा है। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि आप अपनी आंखें बंद कीजिए और कल्पना कीजिए कि आप मंगल पर हैं और उसके माहौल को सुन If I रहे could have हैं। the first one, please. So that gentle whirl that happens in the background, that is a noise बैकग्राउंड में जो धीमी आवाज है वो रोवर की है। इसमें 10 सेकंड तक हवा के